हे निशान, सुनो, मैं आधे घंटे तक बस स्टॉप पहुंच जाऊंगी। प्लीज़ फॉर गॉड सेक अपनी बाइक मत लेकर आना। मैं आज ऑफिस के लिए सूट पहन कर आई हूँ और मेरा भीगने का बिल्कुल भी मन नहीं है। प्लीज़ जल्दी आना। मैं, बारिश और वो, मेरी और उसकी पहली मुलाकात की गवाह रही है बारिश। बेमौसम बरसात को देखकर मुझे जितनी खुशी थी, उसके चेहरे पर उतनी ही बेचैनी। सफेद सूट, कानों में झुमकियां, कांधे पर एक तरफ लटकी बांधनी और हाथ में एक पुरानी सी घड़ी। कुछ बात तो नहीं हुई उससे, मगर बहुत कुछ कह गया। उसका वो परेशान सा चेहरा और अपनी घड़ी को भीगने से बचाने की कोशिश। मैं जितना उसकी आंखों और बूंदों में खो रहा था, वो उतना ही खुद को बचाने की कोशिश में थी। थोड़ा बारिश से और थोड़ा शायद जिंदगी की किसी अनचाही हकीकत से। सफेद सूट पर दाग से ज्यादा फिक्र उसे अपनी घड़ी की थी। लग रहा था शायद लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। उसे अब इन सब बातों से फर्क ही नहीं पड़ता हो, मानो उसने बस अभी खुद के लिए जीना शुरू किया हो। ये चंद कदमों की दूरी कहाँ बर्दाश्त थी मुझे। अपने दुपट्टे से और हवा से बिखरती जुल्फों को समेटने की कोशिश के बीच मेरा ध्यान उसके झुमकों से होके बहती बूंदों में था। सच कहूं तो ये इजाजत लेने वाली मोहब्बत के उसूल ने मुझे बांधा ना होता तो उसके चेहरे को छूती गिरती हर बूंद को अपनी हथेली में समेट लेता और कह देता उसे कि अगली दफा जब भी ये सफेद सूट, कानों में झुमकियां और बांधनी ओढ़कर घर से निकलो तो एक काली बिंदी जरूर अपने माथे पर लगाया करो कि कहीं मेरी ही नजर न लग जाए। और इतनी मशक्कत के बाद वो जैसे रुकी 2 पल के लिए बारिश की बूंदों को निहारने, उसे देखकर महसूस हुआ कि उसे बूंदों से इतनी भी नफरत नहीं जितना मुझे लगता था। उसकी आंखों में डर था, मगर उसकी आंखों के किनारे कोई जुनून भी। डर कुछ ऐसा कि कहीं माजी का कोई एहसास इन बूंदों के जरिए उसे छू न जाए, और जुनून की एक कोशिश दोबारा करने में, उसी एहसास में भीगने में कोई हर्ज तो नहीं। आज 1 साल बाद फिर से उसकी और मेरी मुलाकात की गवाह बनी है बारिश, और बिल्कुल वैसे ही वही सफेद सूट, कानों में झुमकियां, कांधे पर एक तरफ लटकी बांधनी और हाथ में वही पुरानी घड़ी। बस इस दफा एक चीज अलग हुई। इस दफा उसने घड़ी संभालने से पहले माथे पर काली बिंदी लगाते हुए मुझसे पूछा कि निशांत, मैं ठीक तो लग रही हूं ना?